नमस्कार दोस्तों, अभी अभी एक दिल दहला देने वाली खबर आई है। खबर यह है कि इंडोनेशिया में स्थित माउंट सिनाबोंग, जो कि एक ज्वालामुखी है, वह फट पड़ा है। और दोस्तों, ये विस्फोट इतना ख़तरनाक है कि जो लावा से उड़ता हुआ धुआं और स्मोक है, वह 5000 मीटर यानी लगभग 5 किलोमीटर तक हवा में ऊपर उड़ रहा है। यह ज्वालामुखी सुमात्रा आइलैंड पर स्थित है और यह लगभग 2010 यानी सन 2010 से ही धधक रहा है और इसमें 2016 में भी पहले एक विस्फोट हो चुका है। अथॉरिटीज़ ने वहाँ पर रेड जोन डिक्लेयर कर दिया है और वहाँ किसी का भी आना जाना प्रतिबंधित है। लोकल कम्युनिटीज़ को कहा गया है कि वह घर के अंदर ही रहें, बाहर निकलने की कोशिश ना करें। पूरे एरिया में अंधकार छा चुका है और वह एक नो फ्लाइंग जोन डिक्लेयर किया जा चुका है। अभी आप प्रार्थना कीजिए कि भगवान वहाँ के लोगों को हिम्मत दे और उनकी रक्षा करे। धन्यवाद।